الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد الخاتم الأنبياء والمرسلين وعلى تابع الأتم إمامنا المهدي الموعود وعلى آلهما وأصحابهما أجمعين. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان صدق الله العلي العظيم. قال النبي صلى الله عليه وسلم الرمضان شهر فيه ليلة خير من ألف شهر وكما قال عليه الصلاة والسلام. محترم مصلیان جمعہ, حاضرین جمعہ, بزرگ عزیز و نوجوانوں, جیسا کہ ہم سب اس بات سے بخوبی واقف ہیں کہ شعبان المعظم کا مقدس ترین مہینہ ہم پر سایہ فگن تھا, بھی ہے, اور کچھ ہی دنوں میں رمضان المبارک کا مقدس ترین مہینہ ہمارے سروں پر سایہ فگن ہونے والا ہے. گویا کہ یہ جمعہ استقبال رمضان کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا کی ہے. استقبال, کسی خاص مہمان کو بلاتے ہیں یا کوئی خاص مہمان آنے والا ہوتا ہے تو اس کے استقبال کے لیے بہت سارے انتظامات ہوتے ہیں, اہتمام ہوتا ہے. اگر کوئی خاص مہمان کسی کے گھر آنے والا ہوتا ہے تو چراغاں ہوتا ہے اور گھر کے در و دیوار کو رنگ روغن کیا جاتا ہے, اور اس مہمان کے آ کر رخصت ہونے تک اس کے قیام کا مکمل, اس کی شایان شان اہتمام اور انتظام کیا جاتا ہے. ایک مہمان جسے رمضان کہا جاتا ہے وہ ہمارے گھروں کو آنے والا ہے, ہماری مسجدوں میں آنے والا ہے, ہماری بستیوں میں آنے والا ہے, ہمارے ملک میں آنے والا ہے, ساری دنیا میں آنے والا ہے. اس کا استقبال بہت ہی اس کے شایان شان ہونا چاہیے. اس کے لیے ابھی سے تیاری ضروری ہے. خاتم النبیین محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب رجب کا چاند دیکھ لیتے تو رمضان کے لیے اپنے آپ کو مستعد اور تیار کر لیتے تھے, کمر کس کے باندھ لیتے تھے. ام المؤمنین بی بی عائشہ صدیقہ سلام اللہ علیہا فرماتی ہیں کہ جب رجب کا چاند دیکھ لیتے, رجب شعبان خصوصاً رمضان کے لیے, اپنا تہبند کس کے باندھ لیتے تھے. تہبند سے مطلب اب یہاں ہماری زبان میں جسے لنگی کہا جاتا ہے, وہ وہاں کا رواج تھا, وہ جسے خبا کہا جاتا ہے, عربوں کا لباس ہوتا ہے, وہ لباس ساتھ میں اس کو بھی استعمال کیا جاتا ہے, اسے تہبند کے فصیح اردو میں کہا جاتا ہے. مطلب یہ کہ اپنے آپ کو پوری طرح سے رمضان کی فضیلتیں, اس کی برکتیں, رحمتیں, مغفرتیں طلب کرنے کے لیے, اس سے پورا پورا فائدہ اٹھانے کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی تیار اور کمر بستہ ہوتے, اور اپنے صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کو بھی اس کا اشتیاق دلاتے, اس کے لیے تیار کرتے اور مستعد کراتے, اور مکمل طریقے سے صحابہ اکرام بھی اپنے آپ کو تیار کر لیتے تھے.
अब इन अहादीस के रिवायतों के हवाले से जब इल्म की रोशनी ज़्यादा फैलने लगी तो आज भी उसका अहतमाम होता है। साहिबे सरबत लोग ये एक महीना फारिग होकर इबादतें करने के लिए जब रमज़ान करीब आता है, रजब शुरू होता है, वहीं से अपने आप को तैयारी करते हैं और पूरी तरह से घरों में राशन वगैरह का इंतज़ाम करके रमज़ान में पूरी तरह फारिग यानी मुकम्मल अपने आप को इबादतों के लिए पूरी तरह से तैयार कर लेते हैं। यह बड़ी खुशाइन बात है और ऐसा ही होना चाहिए। और जहां रमज़ानुल मुबारक के महीने के आने की खुशी में अपने घर में रमज़ान के आने की उसके एहतमाम की उसकी इबादतों की पूरी तैयारी होती है, इसी तरह से हमें चाहिए कि हमारे अतराफ अकनाफ कितने ज़रूरतमंद हैं, भूखे प्यासे लोग हैं, गरीब हैं, मिस्किन हैं, बेवा हैं, ज़रूरतमंद हैं, उन तक भी रमज़ान के लिए कुछ एहतमाम करवा दें। साहिब हैसियत जो होते हैं जितना जिसे मैसर होता है उतना वो ज़रूर इसका अहतमाम अपने साथ दूसरों के लिए भी करना चाहिए। अल्लाह करे कि सबको इसकी इस्तेताअत अता फरमाए। कहने का मकसद ये है कि जैसा कि अभी मैंने अर्ज किया कि अब चंद एक दिन गुजरने के बाद रमज़ानुल मुबारक का मुकद्दस तरीन महीना हमारे सरों पर साया फिदन होने वाला है। ये राशन वगैरह का इंतज़ाम करके अपने आप को फारिग करके इबादत के लिए तैयार कर लेना, उसके साथ साथ कल्बी और जहनी तौर पर भी अपने आप को मुकम्मल तैयार करने की ज़रूरत है। रमज़ानुल मुबारक उस महीने को खास तौर पर कुरान से उसकी निस्बत है और कुरान उस रमज़ान के महीने में अल्लाह ताला ने नाजिल किया और रमज़ानुल मुबारक का मुकद्दस तरीन महीना ऐसा महीना है कि उसमें जो भी इबादत करते हैं अल्लाह ताला उसका सवाब 70 गुना ज़्यादा कर देता है। दूसरे दिनों में जो भी नेकी करते हैं एक नेकी का सवाब 10 गुना होता है। मन जा अबिल हसनति फलहु अशरु अमसालिहा वमन जा अबिस सय्यति फला युज्जा बिही, अल्लाह फरमाता है। यानी कि जो कोई नेकी करता है उसके लिए एक नेकी के लिए 10 गुना सवाब अल्लाह ताला अता करते हैं। मन जा अबिल हसनति फलहु अशरु अमसालिहा, उसके लिए 10 गुना ज्यादा उसका सवाब उसका अजर अल्लाह ताला अता करते हैं। वमन जा भी सही आती फला युजा बे, अल्लाह की रहमत को देखिए, अगर कोई गुनाह करता है अल्लाह की रहमत इतनी बड़ी रहमत है कि एक गुनाह करता है तो अल्लाह ताला सिर्फ एक गुनाह की उतनी ही सजा उसके नामे आमाल में लिखता है। क्योंकि अल्लाह ताला जैसा कि सूरह फातिहा हर नमाजी जब नमाज की हालत में पढ़ता है तो कहता है अर्रहमान बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से जब शुरू होता है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुरू करता हूँ मैं अल्लाह के नाम से जो कि रहमान है और रहीम है, रहमान भी रहीम भी, और बस जगह अरहमुर्रहीमीन भी आता है। रहम करने वालों में सबसे ज़्यादा रहम करने वाला अल्लाह की ज़ात है। मतलब ये कि अल्लाह की रहमत अपने बंदों पर हमेशा पूरी तरह से उसकी चादर पूरी तरह से तनी रहती है, बिछी रहती है। लेकिन ये कि हमारी सआदत मंदी इसी में है कि अल्लाह की उस रहमत से पूरी तरह से हम उसको हासिल करने वाले बने। अब मैंने अर्ज किया कि रमज़ान खासतौर पर रमज़ान का महीना तिलावत कुरान से मुख्तस है। कुरान करीम की तिलावत करना इसमें बहुत बड़ा कार्य सवाब है, बहुत बड़ा अजर सवाब है।
खातिमुन नबीन मोहम्मदुर रसूलुल्लाह मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं ये नहीं कहता कि अलीफ लाम मीम ये सब ये हर्फ है, नहीं, बल्कि अलीफ ये हर्फ है, लाम ये हर्फ है और मीम ये हर्फ है। और फरमाया कि जब कोई शख्स कुरान की तिलावत करता है, यह हर्फ के बदले उसे 10 नेकियां अल्लाह ताला अता करते हैं। अब जब अलिफ लाम मीम कह दे तो 30 नेकियां उसके हिस्से में आई। और रमजान की खसूसियत यह है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रमजान के महीने में 70 गुना ज्यादा उसका सवाब बढ़ा दिया जाता है। यानी यह कि अलिफ लाम मीम अगर कोई कुरान की तिलावत करना शुरू करके सूरह बकरा पे आए, बल्कि अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन सूरह फातिहा से शुरू हो जाए, अब उसके लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन अल्फाज से मिसाल देकर फरमाया, अलिफ लाम मीम ये 3 हरूफ हैं और हर 3 हरूफ पर, हर एक हरूफ पर 70 नेकियां रमजान के महीने में तिलावत करने पर, कितनी बड़ी खुशनसीबी की बात है। और कुरान जैसा कि रजब का महीना नमाजों की सालगिरह का महीना है, रजब के महीने में शबे मेराज के मौके पर अल्लाह ताला ने हबीब पाक मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अर्श पर बुलाया, अपने करीब बुलाया, और जब रुख्सत हो रहे थे, वापस लौट रहे थे हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो वहां से अल्लाह ताला ने बड़ा तोहफा अता किया, वो नमाजों का तोहफा था, इसलिए शबे मेराज नमाजों की सालगिरह है। और रमजानुल मुबारक का महीना, जैसा कि हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुनाने की सादत हासिल की, नबी करीम खत्मी मर्तबत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, और रमजान शहर फी लैलतुन खैरु मिन अल्फ शहर, रमजान ऐसा महीना है कि उसमें खैरु मिन अल्फ शहर वो 1000 महीने से बढ़कर है। अब यह क्यों है, उसकी इबादतें। अब यहां पर एक गौरतलब बात यह भी है कि रमजान के महीने में जो इबादतें की जाती हैं उसका सवाब 70 गुना बढ़ा दिया जाता है। खुद रमजान का महीना और रमजान के लैलो नहार बड़ी फजीलत वाले हैं, उसमें जो भी इबादत करते हैं अल्लाह ताला उसका बड़ा चढ़ाकर सवाब अता फरमाते हैं। तो अब ये शबे खदर जो आती है उसमें अल्लाह ताला फरमा रहा है, इन्ना अंजलना फी लैलतिल कद्र, हमने कुरान को नाजिल किया शबे कदर में। अब ये चाहे कुरान करीम हो, तौरेत हो, इंजील हो, जबूर हो, ये सब कलाम इलाही है। ये अलग बात है कि कुरान करीम को जब अल्लाह ताला ने नाजिल किया तो उससे पहले की 3 किताबों को नासिक, यानी कि उसे बाइंड कर दिया। क्यों? इसलिए कि उसमें उस वक्त के उन किताबों को जिन तक वो किताबें पहुंची उन लोगों ने तहरीफ की, रद्दोबदल किया, कभी बेशी की, इजाफा किया, गुलू से काम लिया, खलत मलत किया, इसलिए वो महफूज नहीं रह सका। इसलिए अल्लाह ताला ने कुरान करीम को नाजिल करके उन 3 किताबों को मनसूख कर दिया। लेकिन जो असल हालत में जो किताबें नाजिल हुई थी, हमें चाहिए कि उन किताबों पर भी हमें ईमान रखना है। लेकिन हमारे ईमान के लिए कसौटी कुरान करीम है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है, अहादीस हैं, और महदवी होने की हैसियत से हमारे लिए महदी मौद अलैहिस्सलाम के सही फरामीन हमारे लिए, हमारे ईमान और हमारे अकायद के लिए कसौटी है। तो रमजान का महीना, अल्लाह का कलाम, चाहे वो तौरेत की शक्ल में हो, इंजील की शक्ल में हो, या जबूर की शक्ल में हो, या कुरान की शक्ल में हो, ये सारी किताबें, चारों किताबें रमजान के महीने में नाजिल हुई हैं। आपने सिर्फ सुना है कि कुरान करीम रमजान में लैलतुल कद्र में नाजिल की गई, लेकिन हकीकत ये है कि बाकी 3 किताबें भी अल्लाह ताला ने
रमज़ान के महीने में ही नाजिल किए। तो इस सिलसिले में अर्ज करूं कि रमज़ान की छठी तारीख को यानी छठवें रोजे को तौरात नाजिल हुई और इसी माह की 13 तारीख को जबूर उतारी गई और रमज़ान की 18 तारीख को इंजील नाजिल की गई और रमज़ान मुबारक की 26 तारीख को 26वीं को शब कदर को अल्लाह ताला ने कुरान आसमान दुनिया पर पूरी तरह से नाजिल फरमाया। तो ये कुरान हमारे लिए हिदायत का सामान है। जैसा कि मैं अपनी गुफ्तगू को कुरान करीम की उस आयत करीमा से उसकी इब्तिदा की आज की मेरी इस गुफ्तगू का उन्वान कुरान करीम की आयत शहर रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िल फ़ीहिल कुरान। रमज़ान का महीना वो महीना है कि जिसमें अल्लाह ताला ने कुरान को नाजिल किया है। शहर रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िल फ़ीहिल कुरान, क्या कुरान क्या है? हुदल लिन्नासी व बय्यिनाती मिनल हुदा वल फुरकान। ये कुरान जो है हुदल लिन्नासी, लोगों के लिए हिदायत का सामान है। हुदल लिन्नासी व बय्यिनाती मिनल हुदा वल फुरकान, खुली हुई हिदायत की किताब है। उसमें खुली खुली आयात और हिदायत की बातें अल्लाह ताला ने नाजिल की हैं। तो ये सारी बातें कुरान करीम जब हम पढ़ने की उसके तिलावत करने की कोशिश करेंगे तो कुरान की तिलावत करना कार्य सवाब है और उसे समझकर पढ़ना जरिया नजात है। अब समझकर पढ़ने के लिए आज के हमारे इस माहौल में बहुत आसानी है। कुरान करीम दुनिया की जितनी जबानें हैं उन सारी की जबानों में अल्लाह ताला ने अपनी कुदरत से एक कुरान का मौजिज़ा कहा जाए तो भेजा ना होगा कि हर एक जबान में कुरान प्रिंट की गई है, उसका तर्जुमा भी बताया गया। कुरान सबसे बड़ी नेमत दुनियावी और उखरवी हर एतबार से कुरान करीम बंदे मोमिन के लिए बहुत बड़ी नेमत है। सबसे बड़ी नेमत यह है कि उसमें अल्लाह ताला ने हिदायत की बातें उतारी हैं। अमर बिल मारूफ है नहीं अनिल मुनकर के अहकाम उसमें, किन चीज़ों से रुकना है और किन चीज़ों पर अमल करना है, ये अल्लाह ताला की तरफ से उसमें हिदायत है। इसलिए हम महदवी अल कुरान वल महदी इमामना कहते हैं। हमारा नारा है कि हम कहते हैं, हमारा ईमान है कि कुरान और महदी हमारे ईमान है, इमाम है। एक मरतबा का वाकया, हजरत इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के दौर का वाकया है। एक शख्स था उनके दौर में, यह सच्ची हिकायत नामी किताब में ये वाकये इस किस्म के मिलते हैं। जो वाकया गुजरा है ऐसे वाकया को उस किताब में बयान किया गया, लिखा गया है, कोई मनगढ़ंत कहानी नहीं है। एक शख्स अपनी बेटी की शादी के मौके पर बेटी की शफ़क़त और मोहब्बत में जोश में आकर उसने कह दिया कि मैं अपनी बेटी के जहेज में दुनिया की सारी चीज़ें उसको दूंगा। अगर मैं दुनिया की सारी चीज़ें मेरी बेटी के जहेज में ना दूं तो मेरी बीवी को तलाक। कितनी बड़ी बात! आप सबने कहा कि भाई ये क्या, कौन सी कसम खा ली, किस किस्म के अल्फाज तूने अदा कर दिए? क्या तू सारी दुनिया की हर चीज जमा करेगा तेरी बेटी के जहेज में देने के लिए? ये नामुमकिन सी बात है। उसने कहा कि नहीं, मैं कोशिश करूंगा। इधर भाग रहा है, उधर भाग रहा है, वो उस तरफ जा रहा है, वहां कुछ नई चीज दिख रही है, वो ले रहा है, वहां से वो ला रहा है, पता नहीं कहां से कहां से कितनी कैसी कैसी चीजें उसने बेटी के जहेज में देने के लिए जमा किया। सब देखकर कहते कि नहीं, ये तो इधर का है, ये वहां का है, वहां का है, वहां और इस किस्म की चीजें हैं, वो नहीं लाया, ये नहीं लाया।
आगे परेशान होने लगा, अगर मैं ये नहीं लाया वो नहीं लाया, बेटी की शादी की तारीख आ गई तो फिर मैं जहेज में वो सारी चीज़ें देने का जो दिया है कसम खाई है, अगर ना देने की सूरत में बीवी को तलाक मैंने कह दिया है, तलाक पड़ जाएगी, मैं क्या करूं? परेशान हो गया। परेशान होकर उसने जैसे जैसे बेटी की शादी करीब आ रही थी, पड़ोस के मस्जिद के उलमा और दीगर मुफ्तियों के पास इधर भाग रहा है, उधर भाग रहा है, वहां से फतवा पूछ रहा है, यहां से फतवा पूछ रहा है, सब यही कहते हैं कि नहीं, तुम अगर बेटी की शादी करके उसे रुख्सत कर दोगे और दुनिया की सारी चीज़ों में जहेज में ना दोगे तो बेशक तुम्हारी बीवी को तलाक पड़ जाएगी। परेशान, वो भी परेशान, उसके घर वाले भी परेशान, उसकी बीवी भी परेशान, खुद उसकी बेटी जो ब्याहे जाने वाली थी वो भी परेशान, मेरी शादी हो जाएगी, अम्मी अब्बा की जुदाई हो जाएगी, उनको तलाक हो जाएगी, क्या करूँ? परेशान है, रो रही है। उधर उसका घर आबाद होना, अगर उसका घर आबाद होने के वक्त ये अगर सारी दुनिया की चीज़ें ना दें तो माँ बाप का घर उजड़ जाएगा, ये परेशान वो परेशान। किसी ने कहा, एक ज़ईफ आदमी जो तजुर्बाकार था, उसके लिए शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, एक मन इल्म रा दहमन अकल वाए, एक मन अगर इल्म हासिल किया है तो उसे इस्तेमाल करने, उस पर चलने और चलाने के लिए दस मन अकल होना, ये एक मन इल्म है, अकल नहीं, तजुर्बा नहीं, होश नहीं, हवास नहीं, इंसानियत नहीं, अखलाक नहीं, तो ये एक मन इल्म रहे उसे इस्तेमाल करने का तरीका नहीं आ रहा है। क्या तरीका है समझ में नहीं आ रहा है, कशमकश का शिकार, परेशानी का शिकार, वो इल्म सही तरीके से इस्तेमाल नहीं होगा। उसके लिए कहा जाता है कि एक नौजवानों की जमात अगर है तो उसमें एक ज़ईफ, एक तजुर्बाकार, एक उम्र वाले, एक तजुर्बा रखने वाले जहां दीदा उसका भी होना जरूरी है, तो उसके मुताबिक वाकया इस तरह से पेश आया कि सब परेशान है, इधर उधर सब भागा भागम भाग हो रही है। बस्ती में एक मुत्तकी परहेजगार, एक तजुर्बाकार, ज़ईफुल उम्र एक शख्स था, पंचगाना नमाजी, मुत्तकी परहेजगार, सारी बस्ती वालों की, घर वालों की, उसके घर वालों की, बच्ची की, माँ बाप की सारी परेशानियां देखकर वो उसके घर पहुंचा। वो शख्स कहने लगा कि तुम इधर उधर भाग रहे हो, मुफ्तियों से फतवा पूछ रहे हो, आलिमों से फतवा पूछ रहे हो, यहाँ भाग रहे हो, वहाँ भाग रहे हो, आपस में मशवरे करो, इमाम आजम अबू हनीफा वो भी तो इस दौर में है, इसी बस्ती में, फला मोहल्ले में है, क्या तुम्हें पता नहीं? पेचीदा से पेचीदा मसाइल हल करने वाले हैं, इसीलिए उनको इमाम आजम कहा जाता है, जाओ उनके पास, मसाइल हल हो जाएंगे। तब वो गया, उसके साथ एक जमात भी गई, बड़ा सुनने का काबिल, याद रखने के काबिल वाकया। अब वो वाकया बोलने से पहले कुरान करीम की वो आयत जिसमें अल्लाह ताला फरमाता है, वला रतबियों वला याबिसिन इल्ला फी किताबी मुबीन, कुरान में खुद अल्लाह ताला फरमा रहा है कि जो कुछ जमीन और जमीनों में और दरियाओं में और खुश्कियों में है वो सब अल्लाह की किताब में है। मतलब खुश्की जमीन जितनी है, दरिया जितने हैं, समंदर हैं, जहां जहां तक दुनिया का कोना चप्पा चप्पा जहां तक है, वहां तक की सारी चीजों का जिक्र कुरान करीम में है। तो लिहाजा इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के पास वो शख्स भी जाता है, उसके घर वाले भी जाते हैं, और उसके महल वाले खुसूसन उसके साथ जाते हैं, जाकर अर्ज करते हैं, आप तो अबू हनीफा हैं, आपको इमाम आजम कहा जाता है, फिक्र क्या आप बड़े इमाम हैं, ये बड़ा मसला दरपेश हो गया, अगर वो इस तरह से ना किया तो तलाक पड़ जाएगी, इस तरह के फतवे मुफ्तियों ने दिए हैं, आलिमों ने कहे,
उसके घर वाले परेशान, वो ये फला फला ये आदमी आपके सामने, पूछा क्या बात है। फिर उस शख्स ने कहा कि मैंने ये कसम खाई है कि मेरी बेटी की शादी में दुनिया में जहां जहां जो जो चीजें हैं वो सब कुछ जहेज में दूंगा, अगर मैं ना दूं तो बीवी को तलाक। इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने मुस्कुराया, मुस्कुरा कर बहुत ही मतानत के साथ, इत्मीनान के साथ, सुकून के साथ दो लफ्जों में मसला हल कर दिया। इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, भाई परेशान होने की जरूरत नहीं, कुरान करीम तुम्हारी बेटी के जहेज में दे दो, दुनिया की सारी चीजें उसमें आ जाएंगी और तुम्हारी बीवी को तलाक नहीं पड़ेगी, जाओ। हो गया मसला खत्म। इसलिए एक मन इल्म हो तो दस मन अकल होना, बुढ़ा बड़ा रहा तो नहीं, अकल बड़ी होना, खुसूसन इस किस्म के मामलात में हमें चाहिए कि मुकम्मल मतानत के साथ, तुरंदेशी के साथ, पूरे सुकून के साथ, सलामती के साथ इस किस्म की बातों को समझने और समझाने की कोशिश करें। उसके लिए कुरान जितना समझ कर पढ़ेंगे उतना उसमें सारी बातें हमें जिंदगी के हर शोबे से मुतालिक सारे मसाइल का हल कुरान करीम में मिलेगा। ये जो समझ कर पढ़ते हैं उसमें ये सारी चीज़ें मिलती हैं, और सवाब के एतबार से एक हर्फ पर दूसरे दिनों में कुरान की तिलावत करते हैं तो एक हर्फ पर 10 नेकियां, रमज़ान के महीने में कुरान की तिलावत करते हैं तो 70 नेकियां मिलती हैं। कोशिश करना चाहिए कि रमज़ान के 30 दिन कुरान के 30 पारे, कम से कम दिन में पहले रोजे से शुरू करें तो आखिरी रोजे तक कोशिश करें। अब बीच में दुगाना शबे कदर आता है वगैरह, उसकी मसरूफियत होती है, जब टाइम ज्यादा मिलता है तो 2-3 पारे भी पढ़ लें। कम से कम हर दिन रमजान का हर एक रोजा रखकर ये पारा तिलावत करने की, समझ कर तिलावत करने की ज्यादा कोशिश करें। कम से कम वो ना हो तो कुरान को कार्य सवाब समझकर हर दिन एक एक पारा तिलावत करने की कोशिश है, उसकी सादत हासिल करें तो ये जरूरी है। और कुरान करीम ये कैसी किताब है जिसे पढ़ने पढ़ाने सीखने सिखाने वालों को खातिमुन नबीन मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमा, तुम्हें बेहतरीन आदमी वो है जो कुरान सीखे और सिखाए। और जिस तरह कुरान की तफसीर है इसी तरह अहादीस की भी तफसीर है, इस हदीस की भी तफसीर है। इस हदीस की तफसीर यह है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो क्या फरमाया, तुम में बेहतरीन आदमी वो है जो कुरान सीखे और सिखाए। अब कुरान सीखे, सीखने और सिखाने वाले को अल्लाह के नबी बेहतरीन आदमी बता रहे हैं, तो उस पर कुरान पर खर्च करने वाले, कुरान के मदरसों पर खर्च करने वाले, कुरान की तालीम देने दिलवाने के लिए खर्च करने वाले, यह भी बेहतरीन आदमी है। एक अरबी में एक इबारत है, उसमें यह है कि अगर कोई दीनी तालिब इल्म को, दीन का इल्म हासिल करने वाले को, कुरान का इल्म हासिल करने वाले को टूटे कलम से, फटे कागज से, फटी हसीर के जरिए से भी अगर वो अपनी हैसियत माफिक मदद करता है तो काबतुल्लाह को 70 मरतबा तामीर करने का उसे सवाब दिया जाएगा। कुरान कितनी बड़ी फजीलत है। तो अल्लाह ताला से दुआ कीजिए, आज जैसा कि मैं अपनी गुफ्तगू के इब्तिदा में अर्ज किया कि शाबान का महीना अलविदा होने वाला है, रमज़ान ताक झांक कर रहा है। रमज़ान एक मुकद्दस तरीन बहुत अहम खसूसी मेहमान है जो हमारे घरों में, बस्ती में, महल्ले में, मुल्क में, सारी दुनिया में आ रहा है। उसका इस्तकबाल, उसकी शायन शान हो, और उसके लिए कुरान हर दिन पढ़ने का अभी से इरादा, उसकी नियत करें और इसका अहतमाम करें। और उसके अलावा
रमज़ान के महीने में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कसरत के साथ ला इलाहा इल्लल्लाह का विर्द करो, यानी जिक्र अफजलु जिक्री ला इलाहा इल्लल्लाह, कुरान की तिलावत अल्लाह का जिक्र। और इसी तरह से माली, कल्बी, लिसानी, जिस्मानी हर तरह की इबादत उसका 70 गुना ज़्यादा सवाब अल्लाह ताला अता करते हैं। अल्लाह ताला हमें रमज़ानुल मुबारक की खदर करने की तौफीक अता फरमाए, उसके लिए अभी से एहतमाम और इंतज़ाम करके मुकम्मल अपने आप को रमज़ान की पूरी पूरी इबादतों के लिए पूरी तरह से हमको तैयार हो जाने और अपने घर वालों को भी तैयार करने की अल्लाह ताला हमें तौफीक और उसके लिए सकत और सलाहियत और इस्तेदात अता फरमाए, और रमज़ान के महीने में पूरी तरह से उसकी कदर मंजिलत करते हुए रमज़ान का पूरा महीना इबादतों में, अल्लाह के जिक्र में, कुरान की तिलावत में, माली, जिस्मानी, लिसानी हर तरह की इबादत करते हुए रमज़ान के मुकद्दस तरीन महीने को सुकून और इत्मीनान के साथ एक दूसरे के लिए रहमतों को बांटते हुए रमज़ान का महीना गुजारने के हमें अल्लाह ताला तौफीक अता फरमाए। आमीन। आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।